माइनोरिटी डिक्लेरेशन है इसमें उर्दू मीडियम के लिए स्पेशल डीएसी का प्रॉमिस है ना तो ये प्रॉमिस पूरा करना इसीलिए हम लगा ये माइनोरिटी डिक्लेरेशन लेके आए आज अंदर क्या बोला है? अंदर अभी तो लेटर ले लिए देंगे अभी गवर्नमेंट बोल रहे ठीक है अभी आए ना लेकिन स्टूडेंट्स का टेंशन खत्म करने एक मंथ डिक्लेयर कर देना और एटलीस्ट बोल देना कि उर्दू मीडियम के लिए अलग डीएससी देंगे नहीं देंगे क्योंकि हम लोग पोस्टिश नहीं है बीसी में है ना जनरल में है हम एग्जाम लेके क्या

तो का चीफ मिनिस्टर रेड्डी से लास्ट फ्राइडे आया था हम लोग एप्लीकेशन दिए मेरे साथ और बहुत सारे एस्पिरेंट्स थे एप्लीकेशन दिए यही बात वहाँ पर अंदर बोल के गए लेकिन कुछ भी मैसेज आता बोले मैसेज वो कुछ भी नहीं आया नहीं तो में, कुछ में, भी रिस्पॉन्स नहीं है ये कुछ भी मैसेज नहीं आया थ्री फोर मेंबर्स थे वहाँ पर सबके फोन नंबर करेक्ट लिखे दिए पर कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं आया तो आज फिर से आए हम लोग अभी ये रिस्पॉन्स कुछ भी नहीं आया नहीं जब तक हमारा इशू सॉल्व नहीं होता हम बार-बार आते रहते हैं ये प्रजावाणी हमारे लिए है हमारे इशू सॉल्व करने के लिए मुझे आया अच्छा और, और एक एक क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन है मेरा चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से के प्रजावाणी में ओनो रहेंगे बोले थे ना लास्ट टाइम ही हम लोगों से नहीं मिले और इस बार भी नहीं मिले तो मतलब क्या हुआ ये रखने का अंदर दूसरे दूसरे कमिश्नर थे और दूसरे दूसरे लोग हैं अंदर तो क्या करना हो लगा ऐसा सुन रहे हैं ऐसे साइड में हटा दे रहे लेटर हमको डायरेक्ट सीएम से मिलना है उन्होंने मिल रहे नहीं दो बार हो गया अब तक अब नेक्स्ट वीकेंड आई होप हम लोग मिलेंगे और आएंगे हम हम लोग फिर आएंगे जब तक हम लोग का इशू सॉल्व नहीं होता जब तक आते हैं हम लोग थैंक यू